हेलो गो गैंग। तो आज हम लोग खेलने वाले हैं कार ड्राइविंग स्कूल। तो राइट नाउ अभी देख सकते हो हमारे पास एक ऑरेंज कलर की तगड़ी ये कार है। एंड लुक एट दिस टायर्स ब्रो, देखो ये आगे की तरफ निकले हुए हैं। मैंने इसको फुल मॉडिफिकेशन कराया हुआ है। तो चलो इस गेम को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले अगर तुम लोगों को ऐसे इंटरेस्टिंग गेम्स देखना पसंद है तो प्लीज़ टू सब्सक्राइब। लेट्स प्ले। ओके ऑलराइट। एंड इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के मोड हैं, बट आई वांट टू प्ले पार्किंग मोड। ओके, तो लेवल 31 से ही स्टार्ट है, तो लेट्स। ऑलराइट, तो हमारी गेम स्टार्ट हो चुकी है। बट उससे पहले हमें अपने इंजन को स्टार्ट करना पड़ेगा फर्स्ट ऑफ ऑल। एंड सीट बेल्ट लगानी पड़ेगी। नाइस। एंड एक बार इस हमारी कार की साउंड तो सुन लो भाई साहब, भाई तगड़ी क्रेजी। ओके, तो इन सारे चेक पॉइंट्स को हमें लेना है। ओके नाइस। ये आई थिंक लेवल 1 है, तो शायद से थोड़ा सा इजी होगा। ओके नाइस, इट मीन्स ये इजी था। लेट्स गो। चलो ये लेवल तो क्लियर हुआ। ओके ऑलराइट, चलो नेक्स्ट लेवल। ओके, ये थोड़ा सा हार्ड होने वाला। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपने इंजन को स्टार्ट करते हैं एंड सीट बेल्ट लगाते हैं, क्योंकि सेफ्टी इज वेरी इंपॉर्टेंट। सबसे ज़रूरी सेफ्टी है। ओके, आई थिंक ये थोड़ा सा मुश्किल होगा। ओके नाइस। बट हम एंड इस गाड़ी का इंटीरियर देख सकते हो भाई, क्रेजी ब्रो। बट ऐसे खेलूँगा तो भाई टकरा जाएगी गाड़ी। शिट शिट शिट। ओके नाइस, ऐसे ठीक है। ओके नाइस, यहाँ पर आई थिंक एंडिंग पॉइंट है। ओके, ये भी लेवल क्लियर। आई थिंक ये स्टार्टिंग लेवल्स हैं तो थोड़ा सा इजी होगा, बट ओके लेवल क्लियर। नेक्स्ट। ऑलराइट, तो आई थिंक लेवल 33। फर्स्ट ऑफ ऑल इंजन स्टार्ट एंड सीट बेल्ट, लेट्स गो। ओके भाई साहब, वहाँ पर देख सकते हो एरोप्लेन खड़ी हुई है भाई। क्रेजी गेम तो काफ़ी ज़्यादा तगड़ा है। ओके ऑलराइट, आई थिंक यहाँ पर आई थिंक ओके यहाँ से हमें राइट टर्न लेना है। ओके ऑलराइट, नाइस नाइस। ओह शिट। ओके ओके भाई साहब, आराम से। ओके नाइस, क्लियर क्लियर। ओके, ये भी लेवल क्लियर। नेक्स्ट लेवल, दिस इज 34। लेट्स गो। ओके नाइस, यहाँ से राइट टर्न। ओके परफेक्ट। एंड यहाँ से ओके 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 ऑलराइट, क्रेजी। हम लोग तो भाई काफ़ी तगड़े वाले ड्राइवर हैं। ओके, यहाँ से राइट टर्न लेना है। ओके नाइस। चल भाई धीरे धीरे, स्लोली स्लोली। ओके परफेक्ट, परफेक्टली हो गया। ओके आराम से। एंडिंग, दिस इज द एंडिंग पॉइंट। ऑलराइट, लेट्स गो टू द नेक्स्ट लेवल। ओके ऑलराइट। ओके, ये वाला थोड़ा सा हार्ड होगा, बट चलो। ओके नाइस, परफेक्ट। ओके, यहाँ पर चेक पॉइंट। ओके, तो यहाँ पर ओके परफेक्ट। चल चल ब्रो, आराम से। ओह शिट शिट शिट, चल यहाँ से निकल जा। ओके परफेक्ट। ऑलराइट ऑलराइट, आई थिंक ऐसे। ओके डन डन, यहाँ तक तो सेफली आ गया। नीचे से कुछ यहाँ से ओके नीचे से कुछ आई थिंक निकल रहा है, बट ओके नाइस, इजी कंप्लीट। ओके ऑलराइट, नेक्स्ट। ओके लेट्स गो। ओके नाइस, परफेक्ट। यहाँ से ओके लेफ्ट, नो राइट। ओके ऑलराइट, यहाँ पर रास्ता थोड़ा सा पतला होगा। ओके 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 ओके, एक सेकंड, रिवर्स में गाड़ी को डालेंगे। एंड ओके स्टॉप, परफेक्ट। यहाँ से ओके नाइस, इजी इजी।
ओके, इन बैरियर्स में टच नहीं करना है। ओके, ऑलराइट ऑलराइट ऑलराइट, आई थिंक ए फिनिशिंग पॉइंट। ओके, नाइस, ऑलराइट। ओके, नेक्स्ट। ऑलराइट, लेट्स गो। ओके, बट वीडियो को लाइक ज़रूर से करना ब्रो। ओके, नाइस। चलो चलो, यहाँ से टर्न। ओके ओके, रिवर्स में लेते हैं गाड़ी को। ओके, थोड़ा सा। ओके, नाइस। चलो चलो, यहाँ से कट ऑफ ब्रो, बट थोड़ा सा केयरफुल। ओके, नाइस नाइस, परफेक्ट कट एंड ऑलराइट। आई थिंक यहाँ पर एंडिंग पॉइंट। ओके, नाइस, क्लियर क्लियर, लेवल क्लियर। ओके, नेक्स्ट लेवल। ओके, मुझे लग रहा है ये थोड़ा सा हार्ड होगा। ओके, परफेक्ट। चलो, आई थिंक दिस इज लिटिल बिट हार्ड बट ओके ओके, आई थिंक दिस इज पार्किंग एरिया समथिंग कुछ। ओके, ऑलराइट। अबे यार, ओके ओके, नाइस ब्रो, पास ही में था। थोड़ा सा टफ था बट चलो, उतना भी ठीक था। ओके, लेट्स गो। परफेक्ट, यहाँ से आई थिंक लेन के ऊपर। ओके, नाइस, परफेक्ट। और रिवर्स में डालते हैं एंड ओके, चल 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 भाई चल। ओके ओके, नाइस। भाई सब यहाँ पर ढूंढना पड़ता है चेक पॉइंट ब्रो। ये कहाँ कहाँ पर ये लोग चेक पॉइंट। आई थिंक रिवर्स। ओके ओके, चल। आई थिंक ऊपर इस लेन के ऊपर जाना। ओके, नाइस, ऊपर चेक पॉइंट है। ओके, परफेक्ट। यहाँ से राइट। ओ शिट ब्रो। ओके, नाइस, चल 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 भाई चल। ओके, ऑलराइट। आई थिंक यहाँ पर ओके, लेवल कंप्लीट। ओके, नेक्स्ट लेवल। ओके, लेट्स गो। ऑलराइट, यहाँ से राइट। ओके ओके ओके, डन इट। ओके, नाइस। ओके, ये आई थिंक ओपन एरिया, स्मूथली लेकर जाएंगे। ओके, नाइस। ओके, ऊपर वाले लेन पर क्रेजी डूड। ओके, लेट्स गो। अबे नीचे नहीं, नीचे नहीं, यहाँ से रिवर्स। ओके, चल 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 चल। ओके ओके, अब भाई साहब, गाड़ी में टक्कर। ओके, ऑलराइट, नेवर माइंड। आई थिंक ओके, यहाँ पर ओके, रिवर्स। ओके, चल भाई चल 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 चल, लेट्स गो। ओके, ऑलराइट, यस, यहाँ पर था। ओके, नाइस, कंप्लीट। तो चलो, आज के लिए इतना ही। मिल रहा हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।